हाय आई एम आदिल हुसैन, वेलकम टू कंप्यूटर स्पेस। आज हम एक ऐसे ख़ास प्रोडक्ट का रिव्यू करेंगे जिस प्रोडक्ट को रिव्यू करने के लिए मैं मजबूर हुआ। आई एम वेरी मच कंपेल बिकॉज मैं उस प्रोडक्ट को अब तक रिव्यू नहीं करना चाह रहा था, लेकिन कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो आपको मजबूर करते हैं कि उसके बारे में आप कुछ बताइए। मैं उस प्रोडक्ट का पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ लास्ट 2 ईयर्स से। उसी प्रोडक्ट के सेगमेंट में नया प्रोडक्ट रिलीज़ हुआ है जो मुझे इस बात के लिए कन्विंस कर रहा है, इस बात के लिए बार बार मजबूर कर रहा है कि उसको रिव्यू किया जाए। बिकॉज उसकी परफॉर्मेंस इतनी लाजवाब है, इतनी लाजवाब है कि आई डोंट हैव एनी वर्ड्स टू एक्सप्लेन दिस। मतलब मैं उसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं कह सकता। ये कोई फैन मोमेंट नहीं है, बल्कि उस प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन है। उस प्रोडक्ट के 2 साल इस्तेमाल करने के बाद उस प्रोडक्ट के बारे में ओपिनियन है, राय है मेरी। उससे पहले, किसी भी कंक्लूजन में पहुंचने से पहले, मैं आपको उस प्रोडक्ट के नेक्स्ट सेगमेंट के बारे में कुछ खास बताना चाहता हूं। आज है हमारे पास एनटी स्पोर्ट्स का एक मैकेनिकल कीबोर्ड जो कि बहुत बहुत छोटा है, मिनी MK 1200 मिनी मैकेनिकल बैकलाइट गेमिंग कीबोर्ड। ये कीबोर्ड मेरे ख्याल से अब तक जो मैंने देखा और इस्तेमाल किया उसमें छोटा है। हालांकि 2-3 और ब्रांड्स के कीबोर्ड्स हैं अवेलेबल जो छोटे सेगमेंट में, पर मैकेनिकल कीबोर्ड की बात अगर करें ख़ास तौर पे, तो ये एक स्मॉल फॉर्म फैक्टर में छोटा, कॉम्पिटेबल, बहुत इजी टू कैरी, इजी टू यूज़। आप इसको किसी तरह से छोटे बैग में, अपने मैकबुक के साथ, अपने लैपटॉप के साथ, अपने आईपैड के साथ इसको आसानी से कैरी कर सकते हैं। बहुत ही छोटा, बहुत लाइट। इसका मेरे ख्याल से लेंथ मैं बताना चाहूँगा कि इसका लेंथ है 29 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर। जो डायमेंशन कैरी कर रहा है वो बहुत कॉम्पैक्ट है। कहा भी गया है कि ये अपने फॉर्म फैक्टर में 60% है ना, छोटा है ये अपने ही सेगमेंट में। दूसरा, इसकी कनेक्टिविटी बहुत लाजवाब है। टाइप सी कनेक्टिविटी दी गई है। कलर इसका ब्लैक है। इसके लेआउट इंग्लिश, हाँ, और इसका मैकेनिकल स्विच रेड स्विच है। साथ ही साथ इसके केबल जो हैं वो ब्रिडेड हैं, 1.5 मीटर लेंथ के हैं। इसको जो इनपुट पावर चाहिए वो चाहिए 5 वोल्ट का, और वर्किंग करंट जो है वो 200 मेगा एम्पियर से, मिली एम्पियर से कम है। साथ ही साथ इसका लाइफ स्पैन 50 मिलियन क्लिक्स है। 50 मिलियन क्लिक्स मतलब आई मीन आप सोच के देखिए कि कितना लंबा लाइफ स्पैन है। इसका वेट वो ½ kg मोटे मोटे तौर पर आप कह सकते हैं। और मैं चाहूँगा कि इसके डिस्क्रिप्शंस को एक चलते चलते हल्के से नज़रों पे आप देख लें। बाकी डिटेल ये डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है, इसका कंप्लीट डिस्क्रिप्शंस। मैं इसका लिंक भी आपको डालूँगा। और दूसरा, इस कीबोर्ड के बारे में आपकी क्या राय है इस प्राइस रेंज में, ये ज़रूर बताइए। बहुत ही लो प्राइस, पावरफुल, sweet price range, affordable by every gamer and developers, data entry operators, office, small or light और heavy वर्क प्रोफेशनल्स, इस सब के लिए ये बेहतरीन कीबोर्ड है। अब इस कीबोर्ड को अनबॉक्स करेंगे और जानेंगे कि इस कीबोर्ड में अंदर क्या है। एक मैनुअल, वारंटी कार्ड जो इस कीबोर्ड के साथ आता है। 1 साल की वारंटी है, रिप्लेसमेंट वारंटी है एंटी स्पोर्ट्स की। एंटी स्पोर्ट्स का ये खूबसूरत सा येलो कार्ड जो कि एक वेलकम कार्ड है। और उसके बाद एक नज़र आप इस पे ज़रूर डालें कि अंदर खोलने के बाद ये कैसा लगता है। ये कुछ इस तरीके से दिखता है। पैडेड कुशन, ये रैप किया गया है एक एंटी स्क्रैच कवर से। मैं इस कुशन को हटाता हूँ और साथ ही साथ ये खूबसूरत सा नन्हा सा कीबोर्ड हमारे सामने ये है कीबोर्ड।
ये है वो एक नज़र इस कीबोर्ड के पूरे लेआउट पे बहुत बारीकी से हर एक छोटा सा झलक आप इसकी देखें। ये लेआउट टाइप सी कनेक्ट होने वाला, और आप यहाँ देखें ये बहुत ही छोटा स्मॉल फॉर्म फैक्टर, पतला, लाइट वेट, तकरीबन हाफ के जी का। और ये कीबोर्ड जो एक नज़र में आप देखें तो कुछ इस तरीके से दिखता है। साथ ही साथ इसके जो फंक्शन कीज़ हैं वो इसी न्यूमेरिक कीज़ के साथ एम्बेड किए गए हैं। इसमें जो लेआउट है वो बिल्कुल नॉर्मल लेआउट है, एक्स्ट्रा कीपैड नहीं है। इसके साथ ये मोबिलिटी के लिए बहुत ही शानदार कीबोर्ड है, या ऑफिस वर्क के लिए बहुत ही शानदार कीबोर्ड है। इसका जो प्राइस है वो भी प्राइस बहुत शानदार है। मैं प्राइस आपको बताता हूँ। कंप्यूटर स्पेस पे ये प्रोडक्ट अभी मिल रहा है, आपको बताऊँ 1658 रुपीज़ में कंप्यूटर स्पेस पे ये प्रोडक्ट है। ये अमेज़ॉन पे भी अवेलेबल है, और आप ये फ्री शिपिंग के साथ अवेलेबल है। ठीक है। और रहा इसके केबल पर एक नज़र आप डालें। ये ब्रेडेड केबल है, USB टू टाइप सी कनेक्टर है। इसका लेंथ 1.5 मीटर का है। ये भी हम एक बार देख लें कि इसकी लंबाई कितनी है। ये ब्रेड केबल है। जाहिर सी बात है जब केबल ब्रेड होती है तो उसका लाइफ स्पेन बहुत होता है। मतलब ये केबल लॉन्ग लाइफ केबल लग रहा है, देख के ही लग रहा है। क्वालिटी भी अच्छी है। मैं इसकी क्वालिटी को कुछ इस तरह से चेक करना चाहूँगा कि दैट इज़ लुकिंग लाइक अनब्रेकेबल। प्राइमरीली शुरुआती दौर में तो यही दिख रहा है, चलेगा ये। मैं ऑलरेडी MK1000 जो मैकेनिकल कीबोर्ड है, जो इससे बड़ा है, हालांकि वो भी मिनी है पर इससे बड़ा कीबोर्ड है, वो मैं तकरीबन 2 साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ। और उस कीबोर्ड के बारे में मैं आपको यही बताऊँ कि उसको जितना रफ़ इस्तेमाल आज तक किया होगा मैंने, वो पर्सनली किसी दूसरे कीबोर्ड के साथ नहीं किया है, और वो अभी तक उसी तरीके से चल रहा है। एक भी कीज़ ख़राब नहीं हुआ है, एक भी इफ़ेक्ट्स उसके ख़राब नहीं हुए, कहीं पे वो कीबोर्ड लैग नहीं कर रहा है। ऐसा नहीं है कहीं पे किसी चीज़ के साथ मुझे परेशानी है, कोई भी चीज़ फ्री नहीं है। वर्किंग 100% एब्सोल्युटली फाइन। मतलब मैं शुरू में ही कहा कि मैं इस प्रोडक्ट को रिव्यू करने के लिए खुद से मजबूर हुआ कि इस प्रोडक्ट का रिव्यू किया जाए। इस प्रोडक्ट में वो दम है। मुझे ये नहीं पता कि इस प्राइस रेंज में दूसरे मैकेनिकल कीबोर्ड अवेलेबल है कि नहीं है, लेकिन मैं इसे प्रीमियम ग्रेड में रखना चाहूँगा इसके परफॉर्मेंस की वजह से, इसके लुक और इसके स्टाइल की वजह से नहीं। शायद हो सकता है कि और भी ब्रांड्स में लुक और स्टाइल बहुत डिफरेंट हो, अच्छे हों। ये ब्लैक की जगह पे वाइट हो तो कुछ और हो, पिंक हो जाए, गोल्ड रोज़ गोल्ड हो जाए, कुछ भी हो जाए, या कोई और सा स्टाइलिंग आ जाए। बट जो परफॉर्मेंस है उस परफॉर्मेंस में ये अपने कैटेगरी में यकीनन 1 to 10 के बीच में ज़रूर टॉप पे है ये कीबोर्ड। और इस कीबोर्ड को फिर कुछ दिन बाद रिव्यू करूँगा। इसका अभी तो नए में रिव्यू कर रहा हूँ, लेकिन मैं चाहूँगा कि इसको 1-2 महीने, 3 महीने, 4 महीने इस्तेमाल करने के बाद वापस से रिव्यू किया जाए, ताकि इसके ड्यूरेबिलिटी का पता चले लोगों को, और ये कितना ड्यूरेबल है इसके बारे में खुल के आपके सामने बातें की जाए। साथ ही साथ अगर आपने ये इस्तेमाल किया है तो अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिए। कंप्यूटर स्पेस के कमेंट बॉक्स में आप डालिए। यूट्यूब चैनल पे ज़रूर हमें बताइए। कोई भी क्वेश्चंस है, जो क्वेश्चन आप चाहते हैं कि पर्टिकुलर उस सेगमेंट पे थोड़ी सी डिस्कशन की जाए, बहस किया जाए, चर्चा किया जाए, तो ज़रूर उस क्वेश्चंस को भी डालिए, हम उसका आंसर करेंगे। हम लगातार आपसे इंटरेक्ट होते रहते हैं। आपने कई बार बहुत सारे क्वेश्चंस किए हैं, उन क्वेश्चन का भी जवाब दे रहा हूँ। उसके चलते स्पेशल मैं ले के भी आ रहा हूँ कई सेगमेंट्स। तो मैं चाहूँगा कि आप ज़रूर खुल के बातें करें इसके बारे में। अगर कोई भी राय है तो हमें राय दें।
कोई कमेंट है तो बताएं, कोई फीडबैक है तो ब्रांड के बारे में भी अगर कोई फीडबैक है तो ज़रूर बताएं, क्योंकि मैं चाहूँगा कि जब इतना बेहतरीन प्रोडक्ट है, अगर इसमें कुछ कमियां हैं या कोई भी बेहतरीन चीज़ है तो वो ब्रांड को भी पता चले। और आप इसका ऑर्डर कर सकते हैं अमेज़ॉन से भी, फ्लिपकार्ट से भी। ये MK 1200 मिनी मैकेनिकल कीबोर्ड अवेलेबल है दोनों ही जगह पे। कंप्यूटर स्पेस पे ये अवेलेबल है 1658 रुपीज़ का, फ्री डिलीवरी है, और 2 to 3 डेज में ये इंडिया के मोस्ट ऑफ द पिन कोड पे ये डिलीवर्ड हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच। और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ज़रूर विजिट कीजिए, अपनी राय बताइए। तब तक के लिए नमस्कार।